दोस्तों आप लोगों ने कलाकार तो बहुत देखे होंगे, पर इस भाई साहब की तरह नहीं, ये लड़का कुछ ही टाइम में कुछ ऐसी 3D पेंटिंग बना देगा जिसे देखकर तो हर कोई हैरान हो जाएगा। सबसे पहले तो ये भाई इसके डिजाइन को सेट करते हैं और फिर उसमें कलर करने लगते हैं। जब तक ये इसको तैयार कर रहे हैं, आप लोग भी एक काम कर दो। अगर आप लोग अपने पापा से सच्चे दिल से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आप लोगों ने नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा कि आप लोग अपने पापा से सच्चे दिल से प्यार नहीं करते। और पापा के लिए कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड कर देना। और गाइस आप देख सकते हो इस वीडियो का फाइनल लुक, मतलब गजब यार।